अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे जी। इंसानों के साथ साथ इन प्यारे प्यारे परिंदों का भी ख्याल रखा करें। इनको भी दाना देने से इंसान की मुश्किलात बहुत सारी हल हो जाती हैं, तो इनको भी दाना डाला करें ताकि अल्लाह आपकी मुश्किलात, परेशानियाँ, तकलीफ़, दर्द सब कुछ दूर करे। और इनको भी याद रखा करें, अपने खाने के साथ साथ इनका भी खाने का ख्याल रखा करें। और मेरे चैनल को जाते जाते ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें और अच्छी वीडियोस के लिए मुझे मेरे साथ बने रहें। थैंक यू और खुश रहें, सलामत रहें। बाय बाय।